छोटा बंदर अपने पापा के साथ सड़क पर निकलता है। पापा बड़ी गाड़ी चला रहे हैं और बेटा अपनी छोटी खिलौना कार में। दोनों एक दूसरे को देखकर हंसते हैं। पापा कहते हैं, चल बेटा, देखते हैं कौन पहले पहुंचेगा। दोनों कारें तेजी से दौड़ती हैं। रास्ते में छोटा बंदर बीप बीप करता जाता है। पापा पीछे मुड़कर मुस्कुराते हैं। अंत में दोनों साथ में रुकते हैं और हाई फाइव करते हैं। पापा, हम दोनों जीत गए पापा।